In this topic, we will talk about the equisetum, its introduction and occurrence, its general structure or morphology, anatomy or internal structure, about the reproductive parts and reproduction, and its life cycle. And lastly, we will go further, its importance or how it is important in this life ecologically. So equisetum, that is the member of the Equitaceae family, and its genus is Equisetum, and it is widely distributed all over the world, but it is most common in the temperate or moist regions. And there are 25 species of this Equisetum or horse tail on the face of earth. Look at the shape of this plant. It looks like a horse tail, from where it got its name. And there are some other plants showing its different formations. And this one show about the vegetative branch or the sterile branch of this Equisetum. And we will talk about it later in this lecture. If we go for the diagrammatic shape for this plant, it has two type of branches or shoots, that is fertile shoot and sterile shoot. And it has an underground part, that is the rhizome, and the whole plant body consists of nodes and internodes. And in this fertile shoot, leaves arise from this nodal part and cover as a sheath to the internode part. And here in these sterile branches, different other axillary branches arise from this nodal part. And on the rhizome, there are roots. Those emerge from the nodal part, and these provide water and nutrition. So the plant, if we look at the plant body, it consists of rhizome and aerial branches. Rhizome is horizontal and underground. It penetrates deep into the soil. It gives off aerial branches. It has nodes and internodes, as shown in the figure in the previous slide. And it has lateral branches. Those arise from the nodal part of this rhizome, and a whorl of small brown leaves is present on each node. So we have to pronounce this word as whorl. So R will be silent here in this word, whorl. Aerial branches are green because they have to go for photosynthesis process, and they have nodes and internode as well, and internode have ridges and furrows. And when we will talk about the anatomy of this stem or aerial branches, we will talk about the ridges and furrows in more detail over there. The aerial branches are lateral branches, and the lateral branches have tertiary branches. So jo iske green branches hoti hai, ye re-branch hoti rehti hai. Fertile branches and sterile branches hoti hai, do tarah ki. तो फर्टाइल ब्रांचेस में देखें तो फर्टाइल ब्रांचेस आर शॉर्ट एंड ब्राउन इन कलर, वाइल दीज स्टीराइल ब्रांचेस आर ग्रीन इन कलर. दीज हैव नो लेटरल ब्रांचेस. लुक एट दिस शेप ऑफ दिस फर्टाइल ब्रांचेस, एंड दे प्रोड्यूस कोन एट द आर स्ट्रॉबली एट द एपेक्स आर एट द टॉप. यहाँ पे कोन मौजूद है, एंड दे डाई आफ्टर द प्रोडक्शन ऑफ कोन. बट द स्टीराइल ब्रांचेस आर लॉन्ग एंड ग्रीन इन कलर. They have lateral branches as shown in the figure. They are branched and rebranched again and again. And they don't produce cone. As they are sterile branches, they got this name from this characteristic. And they are persistent throughout the year because they have to go for the photosynthesis process. So they remain persistent throughout the year. Scale leaves are present, and a whorl of small scale leaves at each node. And they form sheath at each node because they cover as a sheath, and they perform very little photosynthesis. Look at the roots or rhizome parts ke upar roots hoti hain, and they develop from the nodal part, and they perform they are firstly primary and then are short lived, and the primary roots give rise to the adventitious roots, and they arise from the nodes of the rhizome, as that is obvious from this picture at the bottom. And anchoring and water and mineral absorption, that is the primary function of any root or adventitious root or any underground part.
if we go for the anatomy of this, as we have talked in the previous slide, is that there are ridges and grooves. So look at the picture, ridges and grooves जो होती हैं वो यहाँ पे काफी obvious हैं. इसको ridge और इस ये जो नीचे वाला part है यहाँ पे इसको furrow बोलते हैं या इसको groove बोलते हैं. तो ये जो stem होता है ये इस तरह से rough होता है और ridges और grooves यहाँ पे होती हैं. और जो ये सबसे ऊपर है इसमें यहाँ पे एपिडर्मस मौजूद है और एपिडर्मस से नीचे ये कॉर्टेक्स मौजूद है. ये कॉर्टेक्स जो होता है ये दो तीन पार्ट का इसमें होता है. यहाँ पे ये सबसे ऊपर जो ये स्क्लेरन काइमेटिस है जो कि इसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है. और जब जबकि ये जो ग्रीन वाला पार्ट यहाँ पे ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे ये जो ब्लैक एंड वाइट पिक्चर है यहाँ पे भी, दैट इज क्लोरन कायमा. इसके कलर की वजह से ही इसे जो है वो क्लोरन कायमा कहते हैं. बात की हमने कि यहाँ पे ये रिजिज और ग्रूव्स होती हैं, तो ये जो नीचे वाला पार्ट होता है ग्रूव, इसके अपोजिट यहाँ पे कैनाल्स होती हैं, उनको वेलिकुलर कैनाल कहते हैं. ये यहाँ पे ऑब्वियस है. और ये ब्लैक एंड वाइट में यहाँ पे जाएं तो ये जो मैंने बताया कि ये जो फर्रो या ग्रूव पार्ट है वहाँ पे उसके अपोजिट बिल्कुल जो है वो वेलिकुलर कैनाल्स होती हैं. उसके नीचे ये वाला सारा कॉर्टेक्स का पार्ट है और उससे नीचे जो है वो एंडोडर्मिस ये कवर है, सिंगल सेल लेयर है ये एंडोडर्मिस की, और इसके अंदर जो है वो पेरिसाइकल होता है और वास्कुलर बंडल होते हैं. अगर वास्कुलर बंडल को हम सेपरेटली यहाँ पे देखें, ये बॉटम पे एक पिक्चर है, तो ये बीन शेप इस तरह से होता है या टी शेप इसे कह सकते हैं. यहाँ पे इंटरनल साइड पे, इनर साइड पे ये जाइलम है और ये आउटर साइड पे जो है वो फ्लोएम मौजूद है यहाँ पे, और इनके सेंटर में एक ये कैनाल होती है. जब ये मेच्योर वास्कुलर बंडल होता है तो यहाँ पे एक कैनाल जो है वो प्रोमिनेंट नजर आती है. तो ये इसके जो है वो स्टेम के एनाटॉमी है. अगर हम टेक्स्ट फॉर्म इसमें देखें तो एपिडर्मस से सबसे ऊपर, इट इज द आउटर मोस्ट सिंगल सेल लेयर है. द सेल वॉल ऑफ दिस सेल इज हाईली सिलिकीफाइड है. इसकी वजह से जो है वो सिलिकॉन ये होने की वजह से जो है वो सिलिकीफाइड होने की वजह से इसकी जो कुछ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है इसको जो हम बाद में इसे लास्ट स्लाइड में से डिस्कस करेंगे. स्टोमेटा भी प्रेजेंट है यहाँ पे एपिडर्मस में. उसके नीचे सबसे नीचे जो पार्ट है वो सारा कॉर्टिक्स है. इट इज प्रेजेंट बिटवीन द एपिडर्मस एंड एंडोडर्मस. ये सब एपिडर्मस है और यहाँ से नीचे ये एंडोडर्मस है, तो ये सारा जो पार्ट है दैट इज कॉर्टेक्स. एंड इट इज प्रेजेंट इट हैज अ लॉन्ग कैनाल्स जिनको वेलिकुलर कैनाल कहते हैं. ये यहाँ पे अपोजिट टू द फर्रो या अपोजिट टू द ग्रूव्स जो ये पार्ट नजर आ रहा है जिसको जो है वो वेलिकुलर कैनाल्स कहते हैं. एंड इट हैज रिजिज एंड ग्रूव्स एंड थ्री टाइप्स ऑफ टिश्यूज होती हैं. सेक्लेरन काइमेटिस टिश्यू, सेक्लेरन काइमेटिस जो होती हैं वो सपोर्टिव टिश्यू होती हैं. इट इज प्रेजेंट ऑन द पेरिफेरल पोर्शन. पेरिफेरल पोर्शन मतलब इसके जो सर्कुलर पोर्शन है अराउंड दिस स्टेम जो है वो उसको पेरिफेरल पोर्शन कहेंगे. इसके अराउंड अराउंड जो पोर्शन है और इट प्रोवाइड सपोर्ट एंड इट इज जस्ट बिलो द रिजिस. एंड क्लोरन काइमेटिस इट इज लोजली अरेंज. पेरेन्काइमेटिस सेल एंड कॉर्टिक्स कंटेन क्लोरोफिल सो कॉल्ड क्लोरन काइमेटिस ड्यू टू इट्स कलर स्ट्रक्चर. यहाँ पे ये ग्रीन कलर में नज़र भी आ रहा है और दे आर फोटोसिंथेटिक क्योंकि ये ग्रीन फंक्शन है और यहाँ पे पिगमेंट मौजूद है जिसकी वजह से इनको हम ये जो है वो क्लोरन काइमेटिस पार्ट कहते हैं इसका. इससे बाद में पेरेन्काइमेटिस है. इट फॉर्म द मेजर पोर्शन ऑफ द कॉर्टिक्स. सबसे नीचे यही होता है एंड इट कंसिस्ट ऑफ थिन वॉल्ड सेल एंड एयर स्पेसिस आर एब्सेंट. सो दीज आर क्लोजली पैक्ड है. एंडोडर्मस ये सिंगल लेयर्ड होती है जो पेरिसाइकल को और स्टील को कवर करती है. पेरिसाइकल इज द इनर टू द एंडोडर्मस एंड इट कंसिस्ट ऑफ सिंगल लेयर ऑफ पेरेन्काइमेटिस सेल. एंड नेक्स्ट इज द स्टीलर रीजन. इट हैज वास्कुलर बंडल दैट इज जाइलम और फ्लोएम एंड पिथ इज प्रेजेंट एट द सेंटर. And the vascular bundle are arranged in ring around the pith. अगर हमने पीछे शेप में को देखा होगा तो ये एंड मेच्योर वास्कुलर बंडल दिस हैव आ क्रेनियल कैनाल्स. इनमें कैविटीज होती हैं जिनको क्रेनियल कैनाल कहते हैं जो कि हमने लास्ट पिक्चर में देखा था. अगर हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करें तो इट इज वेजिटेटिव एंड एसेक्सुअल एज वेल. वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन अकर्स थ्रू द ट्यूबर्स. वट आर द ट्यूबर? दीज आर द आउट ग्रोथ that produces at the nodes of the rhizome and it has stored food and due to this structure they can bear unfavorable condition and when the favorable condition arrive tuber length increases and it detach from the parent plant and it will act as an independent body. And if we talk about the asexual reproduction takes place in the equisetum as in with the help of spores. Equisetums are homosporous, that is they produce same type of spores and spores are produced between the
spore विद इन द स्पोरेंजियोफोर. दीज स्पोरेंजियोफोर्स आर टी शेप्ड एंड ईच स्पोरेंजियोफोर कंटेन 5 to 10 स्पोर्स. लुक एट दिस शेप. दिस शेप इज कॉल्ड लाइक ए टी शेप, जिसमें जो इसका ये वाला एपिक्स पार्ट होता है ये ब्रॉडर होता है, जबकि इसका जो अटैचमेंट वाला पार्ट होता है ये नैरो होता है. इस वजह से इसको टी शेप कहते हैं. ये टी शेप होने की वजह से जो इसकी ये कॉन या स्ट्रॉबली होती है इसमें ये बिल्कुल फिक्स हो जाते हैं और काफ़ी क्लोजली पैक होते हैं. लुक एट दिस लाइक दिस कॉर्न कॉब की तरह से या छल्ली की तरह से ये नज़र आते हैं. तो इसी तरह से ये छल्ली का ये वाला दाना भी यहाँ पे दिखाया गया कि ये इस तरह से नज़र आते हैं और ये इसको इन्होंने क्लोजली पैक बन के कवर किया होता है. इस वजह से इसको जब वो टी शेप कहते हैं. और यहाँ पे इसके नीचे यहाँ पे जो वो स्पोर्स अटैच है यहाँ पे ये देखें ये टी शेप स्ट्रक्चर है. ये देखें ये क्लियरली यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली नज़र आ रहा है ये टी शेप स्ट्रक्चर. यहाँ पे इसे कोन की शक्ल में भी देखें, स्ट्रॉबली की शक्ल में भी देखें, तो ये इसका जो है ब्रॉडर एंड है और ये इसका नैरो एंड है जो इसके दरमियान सेंट्रल पिथ के साथ जो है वो अटैच है. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन दैट इज ड्यू टू द विद द हेल्प ऑफ दिस डिफरेंट गैमेट्स एंड द डिवेलपमेंट ऑफ प्रोथेलस होइटकर. स्पोर्स हैं वो जर्मिनेट होते हैं एंड डिवाइड इनटू टू अनइक्वल पार्ट्स. लुक एट दिस, ये स्पोर यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ और ये स्पोर जो जर्मिनेट कर रहा है ये टू इक्वल अनइक्वल पार्ट है. एक ये छोटे वाला और एक ये अपर वाला जो है वो बड़े वाला. जो स्मॉलर सेल है नीचे वाला दैट फॉर्म द राइजोम, ये देखें ये इस तरह से इलोंगेट होकर नीचे ये राइजोम बना रहा है, जबकि जो लार्जर सेल होगा दैट फॉर्म प्रोथेलस आर गेमीटोफाइट. ये लार्जर पार्ट जो है वो ऐसे रीग्रो होता जा रहा है और मल्टी सेल होता जा रहा है और ये लार्जर पार्ट बना देगा. दैट इज कॉल्ड गेमीटोफाइट आर प्रोथेलस. मल्टी सेलुलर लोब्स आर फॉर्म्ड ऑन द अपर साइड ऑफ द प्रोथेलस. ये देखें ये लोब्स यहाँ पे बन रहे, ये लोब्स इस तरह की एक्सटेंशन जो है वो बन रही हैं एंड डिवेल्प इंटू सेक्स ऑर्गन दैट इज एंथ्रीडिया एंड आर्चिगोनिया. और यहाँ पे ये देखें ये डिफरेंट लोब्स के साथ ही एंथ्रीडिया या फिर ये आर्चिगोनिया जो है यहाँ पे सेक्स ऑर्गन जो ये प्रोड्यूस होंगे. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन दैट इज द डिवेलपमेंट ऑफ एंथ्रीडिया. अगर हम देखें तो ये एक सुपरफिशियल सेल होता है एंड दिस सुपरफिशियल सेल डिवाइड इनटू एंड्रोगोनियल इनिशियल एंड जैकेट सेल. जैकेट सेल दैट फ्रॉम जस्ट द वॉल ऑफ द एंथ्रीडियम वाइल द एंड्रोगोनियल सेल डिवाइड टू फ्रॉम द मास ऑफ एंड्रोगोनियल सेल्स एंड दिस मास ऑफ एंड्रोगोनियल सेल फ्रॉम द एंथ्रोजॉइड मदर सेल्स एंड एंथ्रोजॉइड मदर सेल प्रोड्यूस द एंथ्रोजॉइड्स आर स्पर्म्स विद सीलिया. और ये मूवमेंट के लिए जो है वो इन सीलिया को यूज़ करते हैं. ये इस तरह से ये देखें ये जैकेट सेल है, इसने जस्ट एक वॉल बना दी है अराउंड अराउंड और ये इसके अंदर जो है वो एंड्रोगोनियल सेल और फिर एंथ्रोजॉइड मदर सेल और ये मदर सेल जो है वो इन्होंने एंथ्रोजॉइड विद सीलिया जो है वो प्रोड्यूस किए हैं. सेक्शुअल रिप्रोडक्शन में देन है डिवेलपमेंट ऑफ आर्चिगोनिया. हाउ इट टेक प्लेस, इट सिमिलरली यहाँ पे भी एक सुपरफिशियल सेल होगा और ये सुपरफिशियल सेल डिवाइड होगा लोअर सेंट्रल सेल या फिर अपर नेक सेल में. जो सेंट्रल सेल होता है दैट फ्रॉम द नेक कैनाल इनिशियल वेंट्रल सेल एंड लार्ज एग दैट इज ओवोस्फेयर बना देगा जो कि ओवा या एग को कंटेन करेगा, जबकि जो नेक सेल है अपर नेक सेल जस्ट नेक बनाता है. यहाँ पे देखें ये सिर्फ इसने नेक बनाई है अपर नेक सेल ने और बाकी जो लोअर सेंट्रल सेल हैं इन्होंने ये वेंट्रल सेल और ये एग सेल बनाया जिसको ओवोस्फेयर कहते हैं. ओवोस्फेयर मतलब एक ऐसा रीजन जो ओवम को या एग को कंटेन करता है. यहाँ पे एग है और ये एक स्फेयर बना है जिसकी वजह से ओवोस्फेयर इसे कहते हैं. फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस होती है इसमें. वेंट्रल कैनाल सेल्स एंड नेक कैनाल सेल डिसइंटीग्रेट होते हैं और जो सीलिया की मदद से जो है वो एंथ्रोजॉइड्स या स्पर्म्स है वो अपना पैसेज बनाते हैं और वन ऑफ द एंथ्रोजॉइड फ्यूजेस विद द एग्स एंड ओवोस्फेयर जो होता है वो ओवोस्पोर में चेंज हो जाता है जो कि फर्टिलाइज होता है. लाइफ साइकिल में देखें तो यहाँ पे ये हमारे पास सबसे पहले यहाँ पे ये प्लांट बॉडी है, ये वेजिटेटिव है, यहाँ पे ये रूट है, राइजोम्स है, ये फर्टाइल शूट है जिसके ऊपर स्ट्रॉबली होती है और ये इसकी स्टीराइल या वेजिटेटिव शूट है. फर्टाइल शूट से या स्ट्रॉबली कंटेनिंग से स्पोरेंजियोफोर होते हैं टी शेप. ये देखिए ये टी शेप यहाँ पे ये और इस टी शेप के नीचे ये जो स्पोर्स होते हैं ये स्पोर्स जो है वो जर्मिनेट होते हैं. तो फिर हमने बताया था कि एक स्मॉलर पार्ट होता है जो कि राइजॉइड्स बनाता है और एक जो लार्जर पार्ट होता है ये गेमीटोफाइट या प्रोथेलस बनाता है और इस प्रोथेलस या गेमीटोफाइट के ऊपर जो है वो एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया होते हैं और यही एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया जो वो एग्स ओवोस्फेयर
या फिर ये जो है वो स्पर्म एंथ्रोजॉइड्स प्रोड्यूस करते हैं। ये एंथ्रोजॉइड सीलिएटेड होते हैं और ये सीलियास की वजह से मूव करके नेक्स्ट सेल को डिसइंटीग्रेट करके इस एग सेल को फर्टिलाइज करते हैं। फर्टिलाइजेशन के बाद एग के बाद ये जाइगोट बनता है और ये जाइगोट जो है वो दोबारा से जो है वो जर्मिनेट होकर ये स्पोरोफिटिक फेज जो है इसकी वो बना देते हैं। इफ वी टॉक अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस इक्विसिटम, तो ये इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी है। इक्विसिटम आर्विंस इज यूज एज अ डायूरेटिक एंड एशेज ऑफ द प्लांट यूज टू रिलीव एसिडिटी एंड डायस्पेप्सिया, ये डाइजेस्टिव ट्रैक की जो डिजीज होती हैं उनको ये दूर करने के लिए यूज होती है, मेडिसिनल वैल्यू। एंड सिलिकेटेड सिलिसिफाइड है जिसकी वजह से बताया था, यूज फॉर क्लीनिंग ऑफ यूटेंसिल और पॉलिशिंग के लिए, अब्रेसिव इन नेचर होता है ये, रगड़ने के लिए साफ करने के लिए यूज होता है। एंड इट हैज आल्सो वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ गोल्ड, 1 oz पर टन ऑलमोस्ट इसकी क्वांटिटी होती है, एंड 1 oz इज इक्वल टू 28.35 grams। एंड इट इज इंडिकेटर ऑफ मिनरल कंटेंट ऑफ द सॉइल, क्योंकि इसकी प्लांट बॉडी को ऑब्जर्व करेंगे तो उसमें जो मिनरल होंगे, इसका मतलब है कि इसने वो मिनरल जो है वो उसी सॉइल से ऑब्टेन किए हैं, इसलिए हमें उस सॉइल का मिनरल कंटेंट जो है वो पता चल जाएंगे कि इस सॉइल में कौन कौन से मिनरल्स जो हैं वो मौजूद हैं। सो दैट वॉज ऑल अबाउट द इकोसिस्टम, इट्स इंट्रोडक्शन, स्ट्रक्चर, एनाटॉमी एंड रिप्रोडक्शन, लाइफ साइकिल एंड इम्पोर्टेंस।